हेलो बच्चों, वेलकम टू माय चैनल नॉलेज वर्ल्ड। टुडे वी आर गोइंग टू रीड अबाउट अ पोएम दैट नेम इज वाटर ओ वाटर। आप लोग को सब पता है पानी हमारे लिए कितना ज़रूरी है। पानी के बिना हम कुछ काम नहीं कर सकते। आपको ये भी पता है कि जल ही जीवन है, इसका मतलब पानी के बिना हम जिंदा भी नहीं रह सकते। तो चलो इसी पर हम एक कविता पढ़ते हैं और पोयम पढ़ते हैं जिसका नाम है वाटर ओ वाटर। पहले पढ़ेंगे उसके बाद समझेंगे। वाटर। I will wash my face with water, said Munna to his nanny. We all quench our thirst with water. We all alive because of water. Water has been with us for ages. Its story can fill so many pages. Somewhere it is dew, somewhere it is snow. Steam is also water, as you know. Water has forms so many that it will say my nanny. The river flows, the waterfall sings, and water swells in lake and springs. Life on earth it has bought. Watered fields and life they got. But when the water breaks in floods, great misfortune it always works. श्री प्रसाद जिन्होंने ये लिखा है और इसे ट्रांसलेट भी किया गया है हिंदी में। चलो अब हम इसके बारे में समझते हैं कि वाटर वो है दैट आई विल वॉश माई फेस विथ वाटर, जो हम जिसे अपना मुंह धोते हैं। इसे किसने कहा? मुन्ना ने नानी से कहा। वी ऑल क्विच अवर थ्रस्ट विथ वाटर। हम अपनी तृष्णा जो प्यास लगती है हमें, वो प्यास को भी इस वाटर से मिटाते हैं। वी आर ऑल अलाइव बिकॉज ऑफ वाटर। हम जिंदा भी इस वाटर की वजह से ही हैं। वाटर हैज़ बीन विथ अस फॉर एजेस। हम पानी हमारे साथ बहुत सालों से है। इट्स स्टोरी कैन फिल सो मैनी पेजेस। और इसकी स्टोरी या इसके बारे में अगर हम बताने लगे तो हमारे कॉपी के कितने सारे पेजेस भी भर जाएंगे। समवेयर इट इज़ ड्यू। कहीं पर ये ओस की तरह है। ओस पता है ना बच्चों क्या होता है? जो सुबह हम सोकर उठते हैं और बाहर जाकर अगर घास के ऊपर छोटे छोटे पानी की बूंदे देखते हैं, वो है ओस। तो कहीं ये ओस है, समवेयर इट इज स्नो, और कहीं पर ये बर्फ है। स्टीम इज ऑल्सो वाटर, एज यू नो। स्टीम इसका मतलब जो पानी से भाप निकलता है, पानी का भाप भी पानी है। वाटर हैज़ फॉर्म्स सो मैनी। वाटर के विभिन्न फॉर्म्स भी है, रूप भी है। दैट इज व्हाट से माई नानी, जो मुन्ना के नानी ने उसे बताया। द रिवर फ्लोज, द वाटरफॉल सिंग्स। रिवर बहती हैं और वाटरफॉल्स मतलब जो झरने गाते हैं। एंड वाटर स्वेल्स इन लेक एंड स्प्रिंग्स। और वाटर स्वेल्स होती है लेक और स्प्रिंग में। लाइफ ऑन अर्थ इट हैज़ ब्रॉट। जो अर्थ हमारा प्लानट है, इसमें लाइफ पानी नहीं दिया है। वाटर फील्ड्स एंड लाइफ दे गॉट। वाटर फील्ड में आके और जो हमें लाइफ देती हैं, जिसने हमें लाइफ दिया है। बट व्हेन द वाटर ब्रेक्स इन फ्लड, जब ये वाटर फ्लड इसका मतलब जो बाढ़ आता है उसमें टूटता है, तो ये बहुत ही सारे मिसफॉर्च्यून लाता है। इसका मतलब जो आप लोगों को पता ही है, जब बाढ़ आता है, जब तूफान आता है, तो अगर पानी का बांध टूट जाता है तो वो कितने लाइफ को मतलब विभिन्न प्रकार के साइक्लोन्स और फ्लड सब
हो जाता है, जिसके कारण जनजीवन अशांत हो जाता है, बहुत ही तकलीफ होती है लोगों को, बहुत ही हानि पहुंचती है। तो इसीलिए कहते हैं जल ही जीवन है, इसी ने हमें जीवन दिया है। आशा करती हूँ बच्चों आपको ये कविता समझ आई होगी। अगर आपको किसी भी बारे में जानना है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर पूछ सकते हैं। थैंक यू बच्चों। और आपको अगर ये कविता अच्छी लगी हो तो इसे लाइक शेयर ज़रूर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करना।